तो मैं आपको एक बिल्ड बताऊंगा अंडर 1 लाख रुपीज। तो हम मदरबोर्ड में लेंगे MSI B650M बॉम्बर वाईफाई मदरबोर्ड। इसमें इनबिल्ट वाईफाई आ जाता है। इसके साथ हम प्रोसेसर में लेंगे Ryzen 5 9600X, ये की एक बड़ा तगड़ा प्रोसेसर है। फिर उसके बाद हम पावर सप्लाई में लेंगे MSI MAG A650, जो कि एक 650 वॉट की पावर सप्लाई है। उसके बाद हम कूलर ले लेंगे आर्कटिक फ्रीजर 36 ब्लैक। उसके बाद हम ग्राफिक्स कार्ड ले लेंगे गीगाबाइट का GeForce RTX 5060 8GB एडिशन। फिर हम एक क्रूशियल की P310 512GB NVMe SSD ले लेंगे। उसके बाद हम DDR5 रैम लेंगे 3200 मेगाहर्ट्ज का। तो गाइज, अगर आप कुछ पार्ट्स अमेजोन से खरीदने वाले हो तो प्लीज मेरी बायो की लिंक इस्तेमाल करें।